अस्सलाम वालेकुम। आजकल सर्दियों का मौसम है, मौसम खुश्क है, बारिशें नहीं हो रही, जिसकी वजह से नज़ला ज़ुकाम की बहुत ज़्यादा शिकायत लोगों को दरपेश है। इसके पेश नज़र इंसान को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए, जैसे कि घर से निकलते वक्त हमें अपने मुँह और नाक को जो है ना ढाँप के निकलना चाहिए। इसके अलावा अगर किसी को ज़ुकाम हो भी जाता है तो हमें मास्क यूज़ करना चाहिए, क्योंकि वो इन्फेक्शन के फैलने के चांसेस को रिड्यूस कर लेता है। एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने के बावजूद भी अगर आपको नज़ला ज़ुकाम होता है तो इसके पेश नज़र आप जो है ना बहुत डिफरेंट मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि टेम्परेचर हो या ज़ुकाम हो तो हम उसमें पेनाडोल CF का इस्तेमाल कर सकते हैं। पेनाडोल CF में हमारे पास 2 किस्म की आती है, एक डे है, एक नाइट है। डे वाले को हम दिन के टाइम ले सकते हैं, क्योंकि उसमें हमारे पास जो सेडेटिव कंटेंट है वो कम है या नहीं है बिल्कुल। जबकि पेनाडोल जो ग्रीन वाली है इसको हम सिर्फ रात के टाइम ले सकते हैं, क्योंकि ये हमारे पास क्या सेडेशन कॉज करता है। इसके अलावा अगर हमारे पास एंटी एलर्जिक का इस्तेमाल भी हम कर सकते हैं, जैसे कि सॉफ्टिन है, लोराटिडीन, रिजेक्स है, लियोसिट्रिजीन, इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं। TDA का इस्तेमाल भी हम कर सकते हैं। हम जो है ना परमानेंट टेम्प्रेरी रिलीफ के लिए लॉजेंजेस का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम साशे यूज़ करना चाहते हैं, हम ओरल मेडिसिन अगर हम नहीं यूज़ कर सकते तो हम डिफरेंट साशे यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा जुशांदा भी हम यूज़ कर सकते हैं ताकि हमें ये रिलीफ दे। लेकिन अगर फिर भी हमारे पास हमारा ज़ुकाम या हमारे जो भी सिम्टम्स है वो परसिस्टेंट रहते हैं तो इस केस में हमें अपने डॉक्टर के साथ रुजू करना चाहिए। लेकिन हम इन डिफरेंट मेडिसिन को हम यूज़ कर सकते हैं।